अगर आपको भी खांसी होती रहती है और जाने का नाम ही नहीं लेती, तो खांसी का इलाज करने के लिए गर्म पानी में शहद और अदरक मिलाकर पीना फायदेमंद होता है। हल्दी वाला दूध, तुलसी अदरक की चाय और भाप लेना भी राहत देता है। ज्यादा पानी पीना भी फायदेमंद होता है और मसालेदार चीजों को खाने से बचें। अगर खांसी बनी रहे तो डॉक्टर से सलाह लें। अगर आपको भी हेल्थ से जुड़ी जानकारी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।